ये भारत और जॉर्डन की टीम है और भारत जो है मेरे हिसाब से सबसे अच्छी। आज की पार्टी के बारे में, आज की पार्टी जो हम सेकंड सॉन्ग लॉन्च कर रहे हैं नैना, ये बहुत प्यारा गाना है जिसे हमने बनारस में शूट किया था, रजनीश और पूजा के गाना कुछ कनेक्शन है उसके लिए आज ये पार्टी ऑर्गेनाइज की है। आपको गाना भी अंदर सुनाया जाएगा और मुझे आपको सबको गाना पसंद है। Is releasing on the 9th and I'm sure that you know the audience is going to accept it well. Ye gana Ravi ji aur mere liye bahut close hai, very close to our heart aur I'm sure the audience is going to like it and aap log dher sara pyar dijiye aur bhagwan chahe to bahut bada hit hoga aur hum bhi bahut aage niklenge is gaane se। Ravi ji kya main ye kahunga ke Ravi ji mere bete jaise और बहुत अच्छा गाते हैं, सारे इंडियन सामने आ रहे हैं, गाना लॉन्च हुआ है और आप लोग सब सहयोग करें, आपको गाना बहुत अच्छा जाए और सोचने को अवार्ड लेके आएंगे इस गाने आप लोगों के साथ में। बहुत अच्छा गाना है, आपसे आप लोग भी पर्सनली कुछ शेयर करें, लाइक करें। बस वही गली से सीधा एक पार्टनर पे नहीं आगे जाएंगे, वायरस से दूर नहीं है, वायरस से पीछे निकले Let me see, I think the film has shaped out well. I haven't seen the end product, but whatever I've seen, the VFX, the way the whatever sequences have been worked out, the body has changed. And obviously, we've got support from our producer and the other actors and the whole technical team. We still have to do things to go by the way. And I think now this is our recruitment campaign that we're doing. नमस्कार, मेरा नाम पुरुष देवू है, आप लोग मुझे नवा MBBS के डॉक्टर स्तंभ बावरी से पहचानते हैं। राजीव भैया सर के साथ मैंने 3 फिल्म की थी, माय फ्रेंड मनीषा 2, देन चोर बाजारी, देन जिंदगी 50-50। तो मेरे फेवरेट डायरेक्टर है, इनकी ये जो फिल्म है मुश्किल हॉरर फिल्म है, वन ऑफ द बेस्ट हॉरर जोनर की फिल्म उन्होंने बनाई है। आई विश द टोटल यूनिट कास्ट क्रू एंड राजीव सर एंड ऑल्सो द प्रोड्यूसर माई बेस्ट विशेज फॉर सुपर सक्सेस ऑफ द फिल्म बॉक्स ऑफिस पे। Well, I'm very excited. I'm very excited that about having a good time tonight. और मैं बहुत ही excited हूँ कि लोगों को finally ये film जिसपे हमने बहुत बहुत मेहनत की है will finally be out on the 9th of August। And I think कि जिन लोगों को horror पसंद है उनको तो बहुत ही मज़ा आएगा और जिनको नहीं भी पसंद है उनको और कुछ देखने को मिलेगा, अलग अलग I mean very different kind of characters that Rajneesh myself are playing, four wonderfully talented beautiful women playing very very interesting characters. So I'm very excited to be a part of the film and I'm really happy that on the 9th the audience will get to share it with us. From Mohan ki salaam ko आई थिंक कि पहली बार मुझे एक फ्लर्ट आउटस्पोकन लिटिल ब्रैश काइंड ऑफ कैरेक्टर जो एक गाइड है, एक टूर ऑपरेटर, तो बहुत ही डिफरेंट किस्म का कैरेक्टर है ये जो मैं मुझे पहली बार मौका है और मुझे पहली बार ये भी मौका मिला है कि मैं एक लड़की को and all, so I think this dream come true and it's a
Dharmendra Ji Daria is like my uncle, and we associate together to start this like Dark Films. And this is our first product right now, and we are coming up 4-5 more. And I hope you guys support us like in the next project as well. And I'm sure this movie will rock the theaters. I'm looking forward to it. We are very, very excited. We are 2 months. Finally, it's out. So we are really looking forward. Baki experience was amazing because team mein, it's not a single team, it's a big log nahi hai, it's a huge team. So hum logon ne set pe bhi actually bahut fun kiya hai aur bahut mazay liye hain. Yeah, and excited about feel ho raha hai, but saath mein dard bhi bahut feel ho raha hai, jaise jaise date pass aati ja rahi hai. Realize but butterflies in my stomach are feeling that way. And hopefully aaj Naina Naina release hua hai, I hope everybody will love it and people will love the film as well. Yeah. सभी बहुत कॉपरेटिव थे जब भी हमने शूट किया तो लाइक इतनी ज़्यादा वेदर में प्रॉब्लम थी पर फिर भी लाइक प्रोडक्शन वॉज वेरी हेल्पफुल सबको बहुत कम्फर्टेबल फील करवाया एंड ऑफकोर्स लाइक आर टू एक्टर्स रजनीश हो गया कुणाल हो गया सब ने बहुत अच्छे से बहुत फ्रेंडली नेचर था सबका एंड इट वॉज लाइक यूर इन अ पिकनिक बट आप साथ में काम कीजिए एक्चुअली बहुत हम लोग आई थिंक ऑलमोस्ट अ मंथ हम लोग आपको मीडिया थे बहुत ठंड थी वहाँ पे और फिर भी हम लोगों ने बहुत इन्जॉय किया कोई महीना कहाँ गया है ना हमें पता नहीं चला एंड वी हैड अ ग्रेट टाइम इट वॉज फन एंड आई मीन हम जब भी मिलते हैं 4-5 लोग हमेशा इन्जॉय ही करते हैं सो या इट्स नाइस थैंक यू थैंक यू सो नाजिया फिल्म बहुत ही जल्दी रिलीज़ होने वाली है आज बहुत सारे लोग यहाँ पर भी आए इतने एक्साइटेड नर्वस मैं बहुत एक्साइटेड हूँ नर्वस नहीं हूँ मैं कभी नर्वस नहीं होती एक्साइटेड बहुत हूँ यू नो फर्स्ट हॉरर फिल्म में बहुत वेरी एक्साइटेड तो अब तक किसी ने फिल्म देखी है क्या कॉम्प्लीमेंट्स मिल रहे हैं सो फास्ट आई मीन पॉजिटिव ही आ रहा है जैसे कि समथिंग डिफरेंट कुछ अलग दिख रहा है इसमें इफेक्ट्स आर गुड और घूमने के डर लग रहा है सो आई थिंक दैट इज़ द बिगेस्ट थिंग आई वांट टू अचीव कि को डर लगे कुछ भी लोगों ने देखी है फिल्म उन्होंने उनको बहुत डर लगा है और सॉन्ग भी लॉन्च हो चुका है उसके बारे में थोड़ा सा आप बताइए थिंग इज इट नाउ हमने तो सॉन्ग करके लॉन्च कर दिया है आप लोगों को पता चलेगा ना मेरा मैंने स्क्रीनिंग टू व्यूअर्स सेंड इन द फीडबैक सो फार बहुत सारे हमें लाइक्स और व्यूज मिले हैं तो आई लाइक टू से थैंक यू टू ऑल द व्यूअर्स फॉर लाइकिंग इट एंड रेडियो भी काफ़ी बज रहा है इस फिल्म का स्पेशली म्यूजिक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है तो क्या लगता है कितना बूस्ट करेगा म्यूजिक फिल्म के बिजनेस को म्यूजिक इज द बिगेस्ट पार्ट ऑफ इंडियन सिनेमा आई थिंक इन एवरी वे तो हमारे बहुत से ब्यूटी रोमांटिक सॉन्ग्स हैं एंड आई एम रियली एडवोकेशन ब्रांड न्यू है यू नो इट्स वेरी ब्यूटीफुल कुछ नया देखने मिल रहा है ग्रीस के माउंटेन्स में हमने शूट किया है तो आई एम 100% श्योर दैट एवरीबडी इज गोइंग टू लाइक दैट सो हाउ वाज योर जर्नी हाउ वाज योर एक्सपीरियंस ओवरऑल फॉर द फिल्म माय एक्सपीरियंस इट वाज अ ब्रीज एक्चुअली इट वाज अ लॉट ऑफ फन टू बी वर्किंग दिस टीम इज पूरी जो हमारी टीम है सारी लड़कियां हैं ऑल दैट मस्ती हो रहा है तो आई मीन वी हैड अ लॉट ऑफ फन वहाँ पे बर्फ पड़ रहा था तो यू नो इट वॉज लाइक अ हॉलीडे ऑल्सो एट द सेम टाइम एंड माई डायरेक्टर राजीव भुया इज अ स्टार और सबसे पहली बात कि रजनीश ब्रदर फिल्म बनाए ठीक है पानी और एक बार फिर अच्छे दर के साथ बड़ी गुरु गुजार में बहुत शोक का होता है कि इस फिल्म सुपर डुपर है आपने एक सॉन्ग भी किया है लोगों के साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा था बहुत आराम से होगा बड़े क्या मुझे पता नहीं था जैसे मैं काम नहीं सीख रहा बट फोन में काम कर लिया तो आई एम श्योर कि बहुत ज़्यादा बच्चे कंपनी हो शादी कोई प्लान है
बहुत सारे सीक्रेट प्लान्स हैं हम लोगों के, आगे बहुत सारे प्लान हैं। मैं कहता सर आज सर फिल्म निकल रही है, आज मैं सर फिल्म सपोर्ट कर रहा हूँ, सपोर्ट कर रहा हूँ।